Assalamualaikum. Welcome to my YouTube channel Fun and Learn with an other learning video. आज हम फोनिक्स पे कुछ बात कर लेते हैं। फोनिक्स बच्चों को रीडिंग करने में बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहते हैं। तो आज हम एक डायग्राफ के बारे में बात करेंगे। दैट इज आई ई आई ई आई ई गिव्स आई साउंड, लॉन्ग आई साउंड। डिफरेंट वर्ड्स में आई साउंड देते हैं और इसकी आवाज कुछ इस तरह से बनती है। फ फ आई फाई। एक और वर्ड है फ आई फाइन। इसी तरह देयर इज अनदर वर्ड फ आई फाइन। म M I mine. I hope you like the video and it would be helpful for your children's learning at home. Thank you so much for watching my video. Allah Hafiz.